हमारा आलू कीमा तैयार हो चुका है। देखिए कितना अच्छा बना। अब इसको एक प्लेट में सर्व करके दिखाएंगे आपको। इस प्लेट में निकालेंगे। इस रेसिपी को आप लोग ट्राई करो, इंशाल्लाह आप लोगों को जरूर पसंद आएगा। हमारी वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और सबसे ज़रूरी हो सके तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मैं मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कोई अच्छी बेहतरीन सी रेसिपी लेकर। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। बेहतरीन बना कीजिए। अल्लाह हाफिज़।